मैंने एक बीकर में सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH डाला और फिर उसमें एल्यूमिनियम फॉयल मिलाई। कुछ ही देर में रिएक्शन शुरू हुआ और हाइड्रोजन गैस बनने लगी। फिर मैंने इस गैस को एक बैलून के अंदर भर लिया। वाह! ये हाइड्रोजन गैस थी, जो आग के संपर्क में आते ही इतनी तेजी से प्रतिक्रिया करती है कि गुब्बारा जोरदार आवाज के साथ फट जाता है। ऐसे ही मजेदार साइंस एक्सपेरिमेंट्स के लिए चैनल को फॉलो जरूर करें।